दिखा दो भोसड़ी की नहीं वीडियो। बाहर से भी दिखा दो, वहाँ सकते कराओ वहाँ से सामने से, मुझे कैसा लग रहा है अंदर का भी बाहर का भी। ठीक है, ऊपर को दिखा दो, बढ़िया दिख गया जो, हाँ ऊपर को पूरा फैला दो। और क्या देख रहे हो? मैं सोच रहा हूँ सीट डालिए ना डालिए। थोड़ी देर को जनरेटर स्टार्ट करके वो लगा दो। होगा लगाने सीढ़ी ड्रामी ड्रामी ठीक है। तुम दोनों इस पर लेफ्ट राइट कर दो, थोड़ी देर वीडियो बनाएंगे। चलने का टाइम हो रहा और मैं लगता हूँ मार दे यार, छोड़ पड़ा वो जी में को यहाँ पे लगवा वाले फटाफट।